ये हायर का फ्रिज है। अभी इसका हमने कंप्रेसर चेंज किया है। अभी हम लोग इसके अंदर गैस लोड करने वाले हैं। इसके अंदर 600 गैस है और हमने ये जो है ये वाल लगाया हुआ है। देखिए, ये वाल लगाया है। ये वाल से गैस लीकेज नहीं होता। हम